सो जैसे कि आपने मेरी रील्स में भी देखा होगा और मैं अभी आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि जैसे मेरी गाड़ी में एसी में साउंड की प्रॉब्लम आ रही थी। जो ये ब्लोअर मोटर है, फ़ैन मोटर, यहाँ से आवाज़ आ रही है। इसको फुल कर रहा हूँ तो ये आप देख सकते हैं कि आवाज़ आ रही है और आवाज़ यहाँ से इस साइड से आ रही है। ऐसा लग रहा है कुछ मोटर में फंसा हुआ है या ब्लॉक हो गया है। तो अभी इसको चेक करते हैं कि इसमें क्या दिक्कत है। सबसे पहले हम ये अपना जो यहाँ पे हमारा एक छोटा सा स्टोरेज है, ये इसको बाहर निकालते हैं। उसके बाद देखते हैं फ़िल्टर वगैरह बाहर करके कि इसमें क्या फंसा हुआ है और क्या दिक्कत है। इसको पहले बाहर निकाल लेते हैं हम। सो ये हमारा बाहर आ गया है। अब ज़रा हम यहाँ पे इसका एसी फ़िल्टर भी देखते हैं, उसको थोड़ा बाहर निकालते हैं। सो ये देखो भाई, ये रीज़न है जो हमारी ब्लोअर मोटर फंस रही है। ये देखो इसमें क्या क्या फंसा हुआ है, पत्ते वगैरह कितने निकले हैं भाई। ये देखो कितना क्या क्या घुसा हुआ है गाड़ी के अंदर। तो अब यहीं देख के लग रहा है पता, तो इससे इसी वजह से जो है गाड़ी में दिक्कत आई है। और गाड़ी में पत्ते, कचरा, पता नहीं माल वगैरह भरा हुआ है, चूहे का किसका, तो अब पता नहीं मोटर में क्या क्या फंसा होएगा। चलो इसको पहले साइड में करते हैं फिर करते हैं। सो ये यहाँ पर अंदर मोटर है, इस मोटर में पता नहीं क्या क्या फंसा होगा। अभी इसको बाहर निकालते हैं। इसको खोलने के लिए यहाँ पे है इसका सिस्टम, एक स्क्रू ये है, एक ये यहाँ पर है और एक पीछे होगा। सो इसको ज़रा खोलते हैं, उसके बाद इसको बाहर निकाल के देखते हैं कि क्या मामला निकलता है। सो भाइयों, काफ़ी मेहनत करने के बाद ये देखो इसके मैंने ये नेट्स खोले और ये मामला निकला है। मुझे लग ही रहा था कि मोटर में पक्का कुछ ना कुछ फंसा हो। तो ये पत्ते फंसे हैं जिसकी वजह से गाड़ी में दिक्कत आ रही थी भाई, आवाज़ आ रही। चलो इसको साफ़ करते हैं आप ज़रा ना। सो जैसे कि आप देख रहे हैं हमारी मोटर जो बिल्कुल साफ़ है। और ये देखो मैंने इसको सेट हो गई, पूरी साफ़ है अंदर से, कोई दिक्कत नहीं। ये इसके पत्ते पत्ते थे जो मैंने अभी निकाले हैं। अभी इनको दोबारा से इसको मोटर को फिट करते हैं वापस, फिर देखते हैं कैसी आवाज़ आती है और प्रॉब्लम सोल्व हुई है नहीं। सो भाइयों, भी मैंने मोटर जो वापस फिट कर दी है। काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी इसके लिए। आप ये वाला स्क्रू ड्राइवर यूज़ कर सकते, जिसमें आगे ये वाला नेट हो नेट खोलने वाला इस टाइप का हो, जिसको हम प्लस भी बोलते हैं। और इसको यहाँ से जो दो नीचे नेट दिख रहे हैं ना आपको, एक तो ये वाला और एक ये आगे और एक यहाँ पे पीछे है। ये थोड़े से ना मतलब यहाँ पे नीचे लेट के उसके बाद सेट करने पड़ते हैं ये। तो मैंने मोटर सेट कर दी, साफ़ सफाई कर दी सारी, और कुछ नहीं निकला। जो पत्ते थे मैंने ये नीचे फेंक रखे हैं, ये आप देख रहे हैं। सो अब हम इसको चेक करते हैं हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हुई कि नहीं। तो भी चाबी हमारी ऑन पर है। सो एक पे तो आवाज़, हाँ आवाज़ नॉर्मल, दो पे आवाज़ आ रही थी, तीन और चार पे, ये तीन। और अब आप देख रहे हैं कि पूरी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है और हवा का फ्लो भी तेज़ हो गया अब, और कोई ऐसी दिक्कत नहीं गाड़ी में। अब थोड़ा बहुत अंदर कुछ कचरा फंसा होगा, वो निकल रहा होगा। सो हमारी प्रॉब्लम जो फाइनली सॉल्व हो चुकी है और हमारी सारी हवा आ रही है, प्रॉपर आ रही है, कोई आवाज़ नहीं है अब। सो इस तरीके से आप भी घर में अपनी गाड़ी में अगर ब्लोअर में आवाज़ आने लगे एसी से, तो 99% चांसेस होते हैं कि कुछ उसमें कचरा फंसा होगा। तो उसको आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। थैंक यू।